हर विमान हादसे के बाद अक्सर हम ये सुनते हैं कि या तो ब्लैक बॉक्स की खोज की जा रही है या ब्लैक बॉक्स मिल गया है। ऐसा क्या होता है इस ब्लैक बॉक्स में जो इसको इतनी शिद्दत से ढूंढा जाता है? क्या इसका नाम ब्लैक बॉक्स इसलिए है कि ये काला होता है? जी नहीं, ब्लैक बॉक्स काला नहीं होता। जानिए ब्लैक बॉक्स के बारे में सब कुछ इस वीडियो में। यूट्यूब के चैनल विंगस्टम पर लाइक, फॉलो, शेयर एंड सब्सक्राइब विंगस्टम।